રાજકોટમાં નેશનલ ગેમ્સનો પ્રારંભ થયો છે ઓગણત્રીસ સપ્ટેમ્બરના રોજ દેશના વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદી અમદાવાદના નરેન્દ્ર મોદી ક્રિકેટ ગ્રાઉન્ડમાં આવી નેશનલ ગેમનો શુભારંભ કરાવ્યો હતો જેમાં રાજકોટમાં યોજાનારા નેશનલ ગેમ્સમાં એક હજાર જેટલા ખેલાડીઓએ ભાગ લીધો હતો અલગ અલગ છ રાજ્યની ટીમ વચ્ચે હોકીનો જંગ જામ્યો હતો જેમાં પ્રથમ દિવસે પ્રથમ મેચમાં ઓડિશાએ જીતનું ખાતું ખોલાવ્યું હતું गुजरात में आए और राजकोट में मतलब पहली बार आए हैं बहुत अच्छा लग रहा है हमें मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा कि इंडिया में टूर्नामेंट हो रहा है मतलब बहुत अच्छे अरेंजमेंट्स है बहुत अच्छा टूर्नामेंट हमारा मैच एक्चुअली कर्नाटका के साथ था और हम लोग सिक्स मंथ से जीते हैं और तो मुझे लगता है कि हम लोग और और स्कोर्स कर सकते थे हमने किसी भी बहुत कर दी तो नेक्स्ट मैच में हम लोग कोशिश करेंगे और अच्छा एक्चुअली मैं, मैंने इंडियन टीम के लिए बारह साल खेला है टीम ने ओलंपिक्स में क्वालीफाई किया था आफ्टर थर्टी सिक्स ईयर्स वो मेरी कैप्टनशिप में टीम ने क्वालीफाई किया था टू थाउजेंड सिक्सटीन में और अभी हमारी टीम और भी अच्छा करी है हमने दोबारा से क्वालिफाई किया ओलंपिक्स में टू थाउजेंड ट्वेंटी में भी और इसलिए मतलब मुझे लगता है कि हम लोग ओलंपिक्स में मेडल तरी से रह गए बाहर बट फोर्थ हमारी हमारी टीम फोर्थ आई इस बार बट उस हिसाब से हमारी इंप्रूवमेंट बहुत अच्छी थी हमारी टीम बहुत अच्छा कह रही अभी कॉमनवेल्थ में हमारा बहुत मेडल आया टीम का तो बहुत अच्छे लेवल पर टीम हमारी पहुंची हुई है और हमें उम्मीद है कि अभी वो एशियन गेम्स में भी बहुत अच्छा करेगी और एज ए प्लेयर मैं कहूँगी जो हमारे पुराने प्लेयर हैं सुरेंद्र कौर वो भी फॉर्मर कैप्टन रहे हैं और हमारे हरियाणा से हैं वो मेरे फेवरेट प्लेयर रहे हैं हमेशा से आ, हमारी जो अभी टीम खेल रही है उसमें जो मतलब जो इंडियन टीम अपनी खेल रही है उसमें जो जूनियर प्लेयर्स हैं जो अपकमिंग प्लेयर्स हैं वो बहुत अच्छा खेल रहे हैं जैसे हमारी टीम में शामिल खेल रही है वो भी काफ़ी अच्छी इम्प्रूव रही है उसके उसको प्लेयर ऑफ द ईयर भी मिला है तो बहुत अच्छी बात है ऐसी और दो तीन प्लेयर्स हैं जो अच्छा खेल रहे हैं उस लेवल पे और हमें उम्मीद है कि आगे आने वाले टाइम में बहुत अच्छे प्लेयर निकलेंगे लॉन्ग टाइम खेलेंगे इंडिया के लिए और आ, मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि ये चीज़ जरूर है कि क्रिकेट के लिए बिल्कुल क्रिकेट को मतलब उस लेवल पे मतलब माना जाता है लेकिन हमारी जो हॉकी है तो जैसे नेशनल गेम है उसके बावजूद हम लोग वहाँ पे नहीं है जहाँ हमें होना चाहिए जैसे हम भी इवन मैं नहीं कोई और भी होगा जैसे मैं कैप्टन हूँ मुझे फिर भी लोग थोड़ा बहुत जानते हैं उतना नहीं जानते जितना जानना चाहिए और अगर कप्तान को ही नहीं जानता तो टीम को कैसे जानेंगे तो हर प्लेयर के बारे में नॉलेज होनी बहुत जरूरी है किसी को तो भी तो लेकिन अभी मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है जैसे हमारे जो जो मैचेज हैं अभी लाइव होने लगे हैं एक ऐप बनाइए वॉच हॉकी उसके मैचिज आने लगे तो उससे बहुत वो चीज़ बहुत अच्छी है और मुझे लगता है कि हम हम जैसे वुमेन्स और मेंस की जो लीग है वो हमें मतलब तो तो हॉकी की दोबारा स्टार्ट करनी चाहिए ताकि जो पुराने प्लेयर भी हैं और जो मतलब रिटायर भी हो चुके हैं और जो आने वाले प्लेयर्स हैं उन लोगों को एक एक्सपोजर मिलेगा और अच्छा तो। अभी जो अज सा मैच से पंजाब के कर्नाटका का बहुत व्या मैच ਸੇਓ ਦੇ ਚੋ ਵਨ ਕੀਤਾ ਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਆ ਐਵੇਂ ਹੀ ਨੈਕਸਟ ਮੈਚ ਲਈ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜੋ ਕਿ ਕੱਲ ਹੈਗਾ ਆ ਤੇ ਮੈਚ ਬਾਈ ਮੈਚ ਜਿਹੜਾ ਆ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟੀਮਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ سارے ਪਲੇਅਰ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਖੇਡਣ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਹਣ ਚਾਂਸ ਮਿਲਿਆ ਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ سپورਟ ਕਰਦੇ ਆ ਖੇਡ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਆ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟਸ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਦਵੇ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਚਾਂਸ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਖੇਡਣ ਦੀ ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਅਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਖੇਡ ਰਹੇ ਆ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਟੀਮ ਤੋਂ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਐਜ਼ ਅ ਟੀਮ ਖੇਡਦੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਟ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸਟੇਜ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ہماری ਟੀਮ ਜੋ ਕਰਨਾਟਕਾ ਨੂੰ 6-1 ਸੇ ਜਿੱਤੀ ਹੈ मुझे लग रहा है कि हम ज़्यादा गोल कर सकते थे हमारी टीम आज पहला मैच है काफ़ी मिसिंग ही की है मुझे उम्मीद है कि अगले नेक्स्ट मैच में टीम अच्छा खेलेगी और अच्छे गोल से हम जीतेंगे जीतें टीम आज कर्नाटका के साथ में पर जैसे हमारे लड़कियाँ काफ़ी इंडिया की स्टार खेल रही हैं उस हिसाब से हमने गोल नहीं किए हमें कम से कम पंद्रह गोल से जीतना चाहिए फर्स्ट मैच पार्ट ऑफ गेम है match, मुझे उम्मीद है कि नेक्स्ट मैच में ये जरूर अच्छा खेलेंगे देखो जैसे टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ है आठ टीमों का इसमें लीग का हम नॉकआउट है और सभी टीमें क्वार्टर फाइनल में खेलेंगी और सब टीमों को अच्छा मौका मिलेगा सभी सबसे बड़ी बात है कि इंडिया कैंप में सब कुछ होर रखा है सभी प्लेयर खेल रहे हैं ये बहुत अच्छी बात है टीमें अच्छा खेलेंगी जो अच्छा खेलेगा वही जीतेगा